अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज हम आपके लिए लेकर आए न्यू वीडियो, जिसमें आपको बताएंगे कि 125 का जो इंजन का साउंड होता है वो किस तरीके से सही करें। ठीक है ना। तो सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको समझा दूँ कि इसके अंदर बहुत सारे मसले होते हैं, मगर ज़्यादातर जो मसला आता है वो स्पिन का आता है। ठीक है ना। आपको इसकी आवाज़ किस तरीके से सही करनी है, बगैर खोले, बगैर कुछ दबाए, कुछ चेंज करे। सबसे पहले तो आपने वीडियो को अच्छे तरीके से देखना है और वीडियो को स्किप नहीं करना। तो मैं आपको इसको पिन के बारे में बताऊंगा। ये पिन असल में होती है गोल, फुल राउंड गोल होती है। और इसके अंदर जो होता है सिलेंडर में 2 रोकर लगे हुए होते हैं। ठीक है ना। एक इस तरफ रोकर लगा हुआ होता है और एक उस तरफ रोकर लगा हुआ होता है। ठीक है ना। 2 रोकर होते हैं जो इस पिन के बीच में लगे हुए होते हैं। तो उसकी वजह से क्या होता है कि इसके पिन के जो रोकर होते हैं वो लोड की वजह से पिन कट जाती है एक साइड से, मतलब ऊपर वाली साइड से इसकी पिन जो है वो कट जाती है। इस तरफ भी रोकर होता है और उस तरफ भी रोकर होता है। ठीक है ना। अब हमने क्या करना है, इसको रोकर की जो पिन कट गई है उसको सेट करने के लिए क्या करना है, इस पिन के इसमें जुगाड़ करना पड़ेगी। ठीक है ना। अब हमने जुगाड़ क्या करना पड़ेगी, बगैर खोले हमने इसमें जुगाड़ करेंगे। और ये जुगाड़ आप सिर्फ़ और सिर्फ एक दफ़ा कर सकते हैं, मगर जैसे कि आवाज़ आ गई है इसके अंदर, तो आपने इसको खोल के एक दफ़ा करना है। और किस तरीके से करना है ये चीज़ मैं आपको समझाऊँगा। ठीक है ना। तो आप इसकी लाइन चेक कर लें, इसकी स्ट्रेट लाइन होती है स्क्रू ड्राइवर की तरह। इसमें ये पेचकस का रुमा बना हुआ है। तो इसको किस लिए हमने स्क्रू ड्राइवर बना हुआ है, इसके बीच में बोल्ट लगा हुआ होता है जो इसमें स्ट्रेट की तरह टाइट हुआ होता है, ये बोल्ट होता है। हम इस बोल्ट को खोल लेते हैं। ठीक है। 12 का बस पैनल लेना है, बोल्ट खोल लेना है। 12 का बोल्ट अक्सर लगा होता है इसमें। ठीक है ना। आपने इस बोल्ट को खोल लेना है। ठीक है ना। इस बोल्ट को खोलने के बाद इसके अंदर आपने क्या करना है, इसको निकालेंगे तो इसके अंदर ऑयल वगैरह भी बोल्ट में होता है, क्योंकि इंजन के बीच में लगा हुआ होता है और चल रहा होता है। तो आपने क्या करना है, इस बोल्ट को निकालने के बाद आप इसको निकालेंगे तो इसमें एक वाशर होती है। ठीक है। उस चीज़ का ध्यान रखें। अब इसमें वाशर आई नहीं है, हम दिखाते हैं आपको वाशर कहाँ है। ये वाशर इसके अंदर ये लगी हुई है, इसमें चिपक जाती है। तो आपने क्या करना है, इस वाशर को निकाल लेना है। ठीक है ना। और इसको लाजमी निकालना है, क्योंकि इसकी वजह से क्या होता है, इस जगह से ऑयल आता है और लीकेज होती है, और जो पिन होती है वो भी सही टाइट नहीं होती है अगर आप इसको नहीं लगाएंगे। तो आपने इसको इस पर लाजमी गौर करना है और इसको लाजमी लगाना है। ठीक है। ये निकालने के बाद फिर क्या करना है, आपने इसके जो पिन है आपने इसको सेट करना है। किस तरीके से करना है, इसका जो स्क्रू ड्राइवर का मुँह है आपने इसको स्क्रू ड्राइवर से घुमा देना है एक तरफ। मतलब इसको बोल्ट खोलने के बाद इसको आप मूवमेंट को घुमाएंगे तो ऊपर वाली साइड नीचे हो जाएगी और नीचे वाली साइड ऊपर हो जाएगी। अच्छा, मैं आपको एक काम करता हूँ, इसको पेन के ज़रिए निशान लगा के समझाया तो इस तरीके से आपको समझ में नहीं आएगा। अब हम इसमें क्या करते हैं, अब हमने इस पर क्या करना है, इस पर निशान लगा देना है। देखिए, हमने पेन से आपको समझाने के लिए निशान लगा दिया है। अब हम इसको क्या करेंगे, स्क्रू ड्राइवर से इसको नीचे करना है। ये जो निशान है अब हमने इसको नीचे करना है स्क्रू ड्राइवर से। आप इसको घुमाओगे नीचे हो जाएगा। ठीक है ना। अब ये स्क्रू ड्राइवर इसमें लगा के अब हमने क्या करा, इसको ज़्यादा रोड मारेंगे तो ये नीचे हो जाएगा। देखिए नीचे हो चुका है। अब हमने क्या करना है, इसको अब इसकी पिन नीचे आ चुकी है। अब हमने बिल्कुल स्ट्रेट करके इसके अंदर आपने इसका बोल्ट लगा देना है। अब जो कटी हुई साइड थी वो नीचे आ गई, जो सही साइड थी वो ऊपर चले गई है, जिसकी वजह से इसके अंदर जो रोकर के अंदर जो पिले होगी वो ख़त्म हो जाएगी और जो उसकी आवाज़ होगी वो भी ख़त्म हो जाएगी। तो आपने इसको बोल्ट को इसमें लगा लेना इस तरीके से, और बोल्ट को लगा के स्पैनर से टाइट कर लेना है। फिर इंशाल्लाह आपकी आवाज़ और साउंड इंजन का बेहतरीन हो जाएगा 125 का। अगर आपके 125 में यही मसला होता है तो आपने यही काम करना है। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा। तो और अगर आप हमारे चैनल में न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन लाजमी दबाइएगा, आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।